ओह माय गॉड, ये कौन सा फल है? पहली बार देख रही हूँ। टिल्लू मेरे लिए तोड़ के ला। चंदावती वो नहीं तोड़ पाऊंगा, बहुत मजबूत है। अरे इसका मतलब तुम मुझसे प्यार नहीं कर। अरे जानू ऐसी बात नहीं, तुम टेंशन मत लो, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ। ये देखो इतना मजबूत वाला पेड़ अपने हाथों से तुम्हारे लिए उखाड़ दिया हूँ। अब जल्दी से इसे बहुत बेहतरीन तरीके से चाकू से काटूंगा। वाह गोरिल्ला, तुम्हारे बगीचे में तो बहुत बढ़िया बढ़िया फल लगे। अब मैं तुम्हारे साथ ही रहूं। ओह माय गॉड, वो देखो टिल्लू पपीता लगा है। अरे जानू उसके लिए तुम्हें वीडियो को लाइक करना पड़ेगा। जा रहा हूँ जल्दी से तुम्हारे लिए टोकरी भर के पपीता भी तोड़ ला। देखो चंदावती, इतना लाल पपीता तुमने अपनी पहली बार देखा होगा। ये देखो कितना सुंदर तरीके से छील दी हूँ, अब जल्दी से खाओ। अरे वाह टिल्लू, इसीलिए सभी प्यारे लोग तुम्हारे वीडियो को लाइक करते हैं। वाह कितना यमी है।